बातें सुबह को शाम कर दिया, खुद को तेरी खातिर कुर्बान कर दिया। बदनामियां मिली तन्हाइयां बड़ी, बदनामियां मिली तन्हाइयां बड़ी। जिंदगानी के लम्हों को तेरे नाम कर दिया, जिंदगानी के लम्हों को तेरे नाम कर दिया, खुद को तेरी खातिर बदनाम कर दिया। बदनामियां मिली तन्हाइयां बड़ी, बदनामियां मिली तन्हाइयां बड़ी। Station, Funny Share Radio. Good morning, Dallas. Good morning, listeners. This is Mujhme Safar Tu Karti Rahe. हर एक सांस में गुजरती रहे शाम सुबह। ऑलराइट, देयर वी गो। देयर वी गो। राम हियर, यू आर ऑन एयर विद मी। गुड मॉर्निंग। हेलो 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 पुरवेश भाई, गुड मॉर्निंग डैलस। देखिए मेरी मोहब्बत आपके लिए, मैं अभी डैलस में नहीं हूँ फॉर नाउ, बट आपकी मोहब्बत की वजह से मैं वेकेशन पे होते हुए भी ज्वाइन कर रहा हूँ सुबह 6 बजे। सो इट्स ऑल योर लव गाइस, थैंक यू सो मच। एंड वी हैव बीन रिसीविंग अ वेरी गुड फीडबैक एंड अ लॉट ऑफ इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस। एंड गुड मॉर्निंग पुरवेश भाई, कैसे आप? गुड मॉर्निंग, आई एम डूइंग वेल, हाउ आर यू राम? गुड गुड सर। और मैं आज शो स्टार्ट करने से पहले, मतलब फर्स्ट थिंग आई वांट टू शेयर इज अ गुड न्यूज। इट्स अ वेरी प्राउड डे फॉर इंडिया बिकॉज़ वी हैव वॉन 2 ऑस्कर्स। ओह रियली? यस। व्हिच इज द सेकंड वन? आई नो अबाउट द वन, आई डिड नॉट नो द सेकंड। सो वन इज फॉर द नाट्टू सॉन्ग, द ओरिजिनल स्कोर, मिस्टर MM किरवानी एंड चंद्रा बोस, आई थिंक also along with him. And there is a very interesting documentary which on Netflix which is called The Elephant Whisperers. And we have a very interesting female director, Kritika, I think, and Miss Bagga, who is the producer of the movie. Short documentary, and Netflix took it upon themselves to kind of distribute it. So that movie has won the Oscar in a short documentary. Oh, really? That's good, yes, to know. Wonderful. Yes. And this is Monday, starting of the week. Always good to start the week with some positive note. And we had some crazy fun on the weekend as well. Dallas, I think there were a lot of holy parties. So people who have attended that, who are in the festive mood, या चाहे आप किसी show पे गए हो, कुछ interesting किया हो, please give us a call at 972-235-5555 and it'll be very interesting to hear your thoughts and your experience आपने जो weekend पे किया। Definitely, absolutely. Listeners can share their experiences of Holi and with entire Dallas. And how was your weekend? At same time, have you thought of any topic, Ram, today? Yes, sir. So I have a very interesting question. First, to start off with a lighter note, I had a very interesting comment from a lady again in that group. So उन्होंने ये लिखा कि so here it goes. Daily we are busy with household and work items. Kid goes to sleep by 10:30. We both lie down and watch reels until 11 and sleep. I am thinking we should at least have one nice conversation for 5 minutes at least. But after 10 years of marriage, really don't know what to talk about.
व्हाट डू यू ऑल टॉक अबाउट बाय द वे, ऐसे उन्होंने पूछा है। वेल दैट्स वेरी इंटरेस्टिंग, यू कैन टॉक अबाउट डे व्हाट हैपेंड टुडे, दैट्स वन थिंग टू टॉक अबाउट, दैट्स इजीएस्ट कन्वर्सेशन, हे हाउ वाज योर डे, व्हाट डिड यू डू। I'm not saying you be formal about it, but I'm sure there is something interesting happened during the day. Again, if you lived life properly, something interesting would have happened. If you lived life just like a routine, you may not have anything interesting happen. You may not have noticed many interesting things would have happened anyways. But because we become insensitive or unconsciously we live life, we will have not noticed anything. See, very interesting things happen. You may get out of the house and that would have been beautiful sunrise happening. Or you might have seen a rabbit go by or something interesting would have happened. But we are so covered with insensitivity in our eyes and our hearts that we don't feel much, don't see much. We are just living like robots. So I'm thinking there is a lot of things to talk about in a day. मेरे लिए, मैंने जब ये पहले पढ़ा तो मुझे इंटरेस्टिंग दो तीन फॉलोअप सवाल थे मेरे लिए कि क्या उनके हस्बैंड हमेशा से ऐसे थे या फिर अब ऐसे हो गए हैं, एंड क्या वो कोई नए दोस्त आते तब उनसे बात करते हंसी खुशी से लेकिन बस आपके सामने खामोश रहते, यू नो दोस्त थिंग्स आई हैव नोटिस्ड कि कई मैरिजेस में हो जाता है सर। आई थिंक कई बार क्या होता है कि हम एक दूसरे से रिश्ता इन अ वे जोड़े रखते हैं क्योंकि रिश्ता है, उसको नर्चर नहीं करते, वो रिश्ता मर ही गया है फिर भी है तो बात करने को कुछ इच्छा ही नहीं होती। तो यू नीड टू रीकिंडल, डू समथिंग इंटरेस्टिंग, होल्ड हैंड, यू नीड टू स्टार्ट क्रिएटिंग इट। यस, इनिशियली इट माइट फील ऑकवर्ड एंड ऑड, बट स्लोली थिंग्स विल स्टार्ट कमिंग आउट। फर्स्ट लॉट ऑफ नेगेटिव थिंग्स विल कम आउट एंड देन इवेंचुअली वंस यू सेटल दैट नेगेटिव स्कोर, थिंग्स दैट यू हैव लेट गोन, you will come out first to discuss why did you do this, why did you do that, so I don't want to talk to you. But slowly, slowly, as that stock of complaints will be over, you will start connecting to each other again. Correct. That's a very deep point and I agree to it 100%. And isme aap shuruaat mein it is difficult, but I think one of the easiest way to do it start with some games जहाँ पर आप कनेक्ट कर पाओ, बी इट वॉट एवर बोर्ड गेम और कार्ड्स खेलना या जो भी छोटी मोटी बातें, या फिर यू कैन हैव कॉन्वर्जेशन लाइक वॉट आर द फाइव थिंग्स यू लाइक दैट विल मेक यू हैप्पी, और इफ़ यू हैड अनलिमिटेड मनी लाइक हाइपोथेटिकल क्वेश्चन, दोज आर काइंड ऑफ ग्रेट यू नो कॉन्वर्जेशन स्टार्टर्स। लेकिन मैंने इस चीज़ में एक बात नोट की है कि फॉर अ गुड कॉन्वर्जेशन it is more important than what you talk, it is extremely important how well you listen. Agar jab samne wale bande ko thoda aisa feel hoga comfortable where he is not being judged or where he is not being questioned for everything that he says, to wo zyada open up ho jayega jab usko lagega ki meri baat kaise main keh wahan par pahunch rahi hai. So that is a great conversation builder when you are able to listen well, तो सामने वाला बोल पाता है अच्छा, एंड आप भी फॉलो अप क्वेश्चंस ढंग से पूछ पाते हो विदाउट एनी जजमेंट्स। कई बार हस्बैंड एंड वाइफ के बीच में ऐसा हो जाता है कि कोई बात कहाँ से कहाँ निकल जाती है पता नहीं चलता, तो यू हैव टू बी केयरफुल। आई थिंक यू आर राइट, यू आर राइट इन वन वे डेफिनेटली दैट that one has to be aware of baat kahan se kahan nikal na jaye, but ye complaint zyada tar bahut sari wives ki rehti hai, maine dekha hai ki hamare beech mein baat hi nahi hoti, koi conversation hi nahi hai, ye ekdam se 10 saal mein nahi ho gaya, ise jano dhyan se, to I think it is not happened suddenly, ye 10 saal ki zindagi jeene ka jo dhang raha hai uska natija hai ye, अब बोलने को कुछ बात करने का मन ही नहीं होता, बात करने की कुछ बात ही नहीं बाकी है। पहले समझो कि आप एक दूसरे को नहीं जानते हो, एक बार फिर से अजनबी हो जाए, पहले एक दूसरे के लिए पहले अजनबी हो जाओ तो एक दूसरे से बहुत जानने को रहेगा, ठीक है ना। एक बार अजनबी हो जाओगे तो फिर एक मिस्ट्री फिर से हो जाएगी, मैं तो जानती ही नहीं इनको, ये भी मुझे जानते ही नहीं। जब हम किसी को नहीं जानते तो उनको जानने का मन भी होता है, और
थोड़ा अपने अंदर भी सुधार लाओ, बिकम स्टार्ट डूइंग थिंग्स लिटिल डिफरेंटली, अपने आप को अपने अपनी केयर करना शुरू करो। जब आप केयर करोगे अपनी, आप ज़्यादा सुंदर दिखोगे, आप जैसे ज़्यादा सुंदर दिखने लगोगे, ज़्यादा अच्छे दिखने लगोगे, तो सामने से हस्बैंड शायद बात करने के भी क्या है, क्या चल रहा है। तो यू स्टार्ट केयरिंग फॉर योर सेल्फ एंड स्टार्ट डूइंग समथिंग गुड फॉर योर सेल्फ, स्टार्ट बिकमिंग हैप्पी योर सेल्फ। जब इंसान खुश होता है तो उस खुश इंसान के साथ बात करने का मन किसी को ज्यादा होने लगता है, तो खुश होने लगता है। That is very valid. That is 100% agreed. कि आपकी vibes ऐसी हो जाएंगी कि लोग आपके पीछे भागेंगे बात करने के लिए, and वो तभी हो सकता है कि when you are happy by yourself and you are able to spread the happiness. If you are looking for joy and happiness outside, तो वो तो disappointment आपकी लिखी हुई है कि होनी ही है। एंड ये बहुत ही इंटरेस्टिंग किस्सा मेरे साथ भी हुआ था। अभी मैं रिसेंटली किसी अपने रिश्तेदार लोगों से बात कर रहा था जो आर लाइक मैरिड फॉर लाइक मोर देन 30 इयर्स, एंड मैंने उनको ऐसे ही रैंडमली पूछ लिया कि अच्छा अंकल आंटी एंड स्टफ, की आपकी लॉन्गेस्ट कॉन्वर्जेशन पिछले 10 साल में क्या रही है। तो दो कपल थे और दोनों ने छूटते साथ बोला 5 मिनट से ज़्यादा नहीं हुई अभी। कहते फिर उन्होंने एक पॉइंट बोला कि नहीं होती है, लंबी लंबी होती है बात जब कोई झगड़ा होता है। कह रहे तब 2-3 घंटे हम बातें करते हैं कई बार। और वो आंटी मुझे कह रही है कि कई बार मैं जान के भी झगड़ा करती हूँ कि चलो इस बहाने बात भी हो जाए। तो ना दुर्भाग्य है बात करने के लिए झगड़ा करना पड़ता है, हे भगवान। तो ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, क्योंकि सही बात है, किसी को आप अगर ये आप एग्जांपल के लिए उनके बचपन की भी बातें कर लो। कई कपल में मैंने देखा है उनको बचपन की छोटी छोटी चीज़ें उनको पता नहीं होती है कि आपने कैसे ये किया वो किया, और जब एक बंदा बात करने लगता है और पूरा जोन में चला जाता है तो ऐसी ऐसी चीज़ें बाहर आ जाती है जो उसको खुद को भी नहीं पता होती। एक अवेयरनेस बढ़ने का, यू कैन हेल्प द अदर पर्सन बिकम अवेयर अगर आप कुछ क्वेश्चंस ऐसे पूछो उनको, राइट क्वेश्चंस। तो हाँ, सवालों से फर्क पड़ता है, सवालों से बहुत फर्क पड़ता है। ज्यादा कुछ बोलो मत, शायद सवाल पूछ लो, क्या आप ऐसा सोचते हो, ऐसा पूछ सकते हो। तो कई बार सवाल इतने गहरे चले जाते हैं, कई बार कहे गए एक बार कहे गए वाक्य, एक सेंटेंस गो सो डीप दैट कैन चेंज लाइफ ऑफ पीपल। अभी मेरे साथ ऐसा हुआ था, 6-8 महीने पहले मैं किसी को मिला होऊंगा और मैंने कहा सारी दुनिया प्रेम के लिए जीती है, किसी से बात हो रही थी और प्रेम के अलावा और कोई चीज़ पाने जैसी है भी नहीं, और ध्यान के अलावा प्रेम पाने का कोई रास्ता भी नहीं, ऐसा कुछ मैंने कहा था। इतना ही कह के हमारा कन्वर्सेशन, मैं जानता नहीं था उन फ्रेंड्स को, थोड़ा ही जानता था, कैजुअल मीटिंग थी। जब इतना कह के मैं आगे चला गया, वो मुझे पूछ रहे थे मैं ध्यान क्यों करता हूँ, तो मैंने कहा कि देखो मैंने जाना है जीवन में प्रेम एकमात्र जीने की वजह है और ध्यान एकमात्र से पाने का रास्ता है, तो इसलिए मैं ध्यान करता हूँ। तो इतना बोल के मैं चला गया। तो 6 महीने के बाद उन्होंने कहा कभी आपका ध्यान का शिविर लगता है, ध्यान करते हो तो मुझे बता देना। फिर बात आई गई होगी, मैं भूल गया, मैंने बताया नहीं, 6 महीने निकल गए। तो पिछले 6 महीने अभी अक्षय कुमार के शो के पहले मेरा उनसे मिलना हो गया, तो उन्होंने कहा कि देखो आपने मुझे बुलाया नहीं आपके ध्यान के प्रोग्राम में, 6 महीने हो गए, आपने कुछ तो प्रोग्राम किया होगा। तो मैंने कहा बात तो सही है, मैंने प्रोग्राम किया था, बट जब मुझे कोई एक बार बोलता है तो मुझे बात ऐसे ही मैं इग्नोर कर लेता हूँ, जब कोई दूसरी बार बोलता है तो मैं याद रखता हूँ कि इसे सही में कोई रस है। देखो शादीशुदा मैं 20 साल रहा हूँ तो थोड़ी आदत हो गई है। पहली बार में बात याद नहीं रखता मैं, मानने में नहीं आती, ऐसा कैसे हो सकता है। नहीं, बट ये बात मैं सबको बताना चाहूंगा, डायलेस के लिसनर्स को, कि पूर्वेश भाई में एक बहुत अच्छी क्वालिटी है कि उनकी पहली कॉन्वर्सेशन इट इज नॉट अबाउट स्मॉल टॉक। मुझे याद है जब हम एक गरबा के फंक्शन में मिले थे, मेरे फादर से आप बात कर रहे थे, आपने पूरा ही मतलब 5 मिनट के अंदर इतना सारा कुछ इतना डिटेल में बोल दिया, मुझे एक कोई बंदा भूल नहीं सकता। देयर इज नो, ऐसे नहीं कि हाँ आज वेदर ऐसा है वैसा है, इट इज वेरी, ये कन्विक्शन होना बहुत कम लोगों में होता है। इट कैन ओनली कम व्हेन यू आर 100% श्योर ऑफ समथिंग, सो इट्स अ वेरी गुड क्वालिटी। एंड आई एम प्रीटी श्योर कोई भी अगर पूर्वेश भाई के साथ एक 5 मिनट मिलेगा तो ही विल लीव एन इम्प्रेशन ऑन यू।
सो आई हैव ये नो आइडिया ऐसा होता है, बट अभी मुझे पता चला ये जब अक्षय कुमार के शो में, जिनसे मुझे कोई आसान ऐसी मुझे लगा उन्होंने कैजुअली कहा था, मुझे ऐसा नहीं था कि वो इतना डीप इम्प्रेशन रह जाएगा। 6 महीने के बाद उन्होंने बोला आपने मुझे कुछ कहा था प्रेम के बारे में, उस हाँ, वजह से मुझे ध्यान करना है और आपने मुझे इसका आइडिया रीज़न दिया। मुझे पता है पुरुष भाई, क्योंकि मैंने देखा है कि जनरली लोग जब बात करते हैं सोशल गैदरिंग्स में, वो एक मुखौटा होता ही है, क्योंकि उनको देर इज़ अ प्रेशर फॉर देम टू फॉर द अदर पर्सन टू लाइक देम, वो हमेशा ऐसे बात करते हैं। बट जिसको ये पड़ी नहीं होती है वो ऐसी बातें करता है जो दिल तक पहुंचती है फिर, क्योंकि वो फिर दिल से बात कर रहा होता है। तो ये मैंने अपने दादा में भी देखा था, ही यूज टू, एंड मोस्टली मैंने लोगों में जो ज़्यादा ध्यान के मार्ग में आगे गए हुए हैं, अवेयर है, दे ओपन अप रियली क्विकली एंड दे स्टार्ट टॉकिंग द रियल स्टफ रैदर देन छोटी मोटी बातें यहाँ वहाँ की। आई थिंक यू आर राइट। एंड वो शायद मुझे ऐसी इधर उधर की बातों में शायद इतना नॉलेज भी नहीं है, ना मुझे इंटरेस्ट है शायद इंटरेस्ट नहीं है इसलिए उसका नॉलेज मैं रखता भी नहीं हूँ। इधर उधर की बातों का मुझे नॉलेज, जैसे कि मुझे अभी किसी मतलब सुन लेता हूँ तो होता है, बट मेरा कीन इंटरेस्ट नहीं है इधर उधर की बातों को सुनने में, न जानने में, सुनाने में। मेरा कीन इंटरेस्ट एक ही बात में है, कैसे इंसान का जीवन प्रेममय हो जाए, कैसे इंसान जागे। जब मैं देखता हूँ कई बार लोगों को इतने सोए हुए हैं, इतने नशे हैं, इतना नशे में है इंसान, किसी को पैसों का नशा है, किसी को अपने रूप का है, किसी को अपने अहंकार का है, इतना नशा है, इतने मुझे मुझे आश्चर्य होता है। जैसे कभी मैं बार में चला गया, अभी ये वीकेंड में क्लब में गया था, तो वहाँ पिए हुए लोगों को, एक एक पिया हुआ लड़का था उसको उठा के उन लोगों ने बाहर डाल दिया। मुझे लगा ये दुनिया से अगर परमात्मा सारे पिए हुए लोगों को निकालने लगेगा तो यहाँ तो कोई बचेगा ही नहीं, ये तो सारा पृथ्वी खाली हो जाएगा सबको इतना नशा है, पता नहीं किस चीज का नशा है, इतने अहंकार में धुत है आदमी, इतना धुत है इंसान अपने ही अहंकार में। तो मुझे देखता हूँ मुझे लगता है ओ माय गुडनेस, ये जीता भी चल भी कैसे लेता है, ये खड़ा भी कैसे होता है, मुझे तो आश्चर्य होता है कैसे कैसे सांस चल रही है इसकी, अभी मर क्यों नहीं गई है, ये भी मुझे आश्चर्य होता है। ओ माय गॉड। या सो डेलस की जनता आपके लिए बहुत ही सुनहरा मौका है, आई हैव बीन फॉर्चुनेट, एंड आपके लिए भी ये मौका है। कोई भी आप कोई लाइट जोक है कोई शेयर करना चाहते हैं, एक्सपीरियंस कुछ आपका पर्सपेक्टिव बताना चाहते हैं, वी आर रेडी टू लिसन। एंड द नंबर टू कॉल अस इज 972-235-5555। एंड हमारी आप बिग फैन टीवी ऐप पर भी हमें देख सकते हैं, मैं उसको मॉनिटर करता रहूँगा, एंड अगर वहाँ पे कोई क्वेश्चन आए तो वो भी मैं आपसे पूछूंगा। सो मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी थोड़ा सा हल्का सा है लेकिन इसमें थोड़ी बहुत गहराई छुपी है, सच्चाई छुपी है आजकल के ज़माने में जो होता है। कहते कि आई इनवाइटेड फ्यू फ्रेंड्स फॉर होली सेलिब्रेशन ऑन व्हाट्सएप ग्रुप एंड नो बडी रिप्लाइड, एंड नाउ अनदर फ्रेंड इन्वाइटेड एंड एवरी वन रिप्लाइड यस दे आर कमिंग, वॉट कुड बी द रीजन फॉर द सेम, हाउ डू यू गेट पास्ट पास दिस। अरे ये तो बड़ी कहानी है भाई, हमें क्या पता किस के साथ आपका क्या है, आपने किसको क्या कह दिया है, हमें तो नहीं पता। बड़े एक मिनट हमारे ये सवाल को लेते हैं, अभी हमारे एक साथ एक कॉलर है हमारे साथ, लेट्स गेट एम ऑन कॉल एंड आई विल आंसर दिस क्वेश्चन, विल ट्राई टू डिस्कस मोर एंड सी। फनेजर रेडियो, यू आर ऑन एयर एंड यू आर लिस्निंग टू लेट्स टॉक। हेलो हेलो, हेलो, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग, गुड गुड मॉर्निंग। मॉर्निंग। सबसे पहले तो मैं बहुत ही शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ कि आप लोगों ने ये शो किया। मेरा नाम संगीता है, और सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूंगी कि थैंक यू वेरी मच राम को, आपको, पूर्वेश भाई, आप लोगों के क्वेश्चंस इतने अच्छे होते हैं कि कभी कभी हम लोग भी डीप थॉट में निकल जाते हैं कि सच में रिलेशनशिप या फिर रिलेशनशिप विथ एनी बड़ी, रिलेशनशिप विथ हस्बैंड, किड्स, कभी कभी ये थॉट प्रोसेस नहीं आता ड्यू टू रूटीन लाइफ। तो सबसे पहले तो मैं थैंक यू टू राम, यू आर रियली डूइंग अ गुड जॉब कि आप ऐसे क्वेश्चंस लाते हो। आपको भी पूर्वेश भाई, आपके जो सॉल्यूशंस होते हैं, आपको जो बोलते हैं उससे काफी थॉट प्रोसेस शुरू हो जाता है दिमाग में। थैंक यू वेरी मच। देखो ये तो देवी सरस्वती की और मेरे गुरु की उनकी कृपा है,
कि इस वजह से ऐसी चीजें निकलती हैं जो किसी के मदद और माइंड को सोचने में कर देती है, वरना मेरा तो यहाँ कुछ भी नहीं है, ये सिर्फ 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 मेरे ध्यान गुरु और सरस्वती माँ की कृपा है कि ऐसी चीजें निकलती है मेरे मुंह से। वाह। और लेकिन मेरे मैं इतना लेवल पे नहीं पहुंचा हूं, तो आपने हमारी तारीफ की तो मुझे बड़ी खुशी नहीं, खुशी तो मुझे भी हुई आप खुशी कॉल तो करते हुई। रहे, क्योंकि इससे क्या होता है कि हाँ मोटिवेशन भी रहता है कि लोग हाँ सुन रहे हैं, और सुनने वाले लोग कॉल करते तो और भी अच्छा लगता है। कोई अच्छा क्रिएटिव काम होता है, उसकी प्रशंसा होती है, तो हमें तो अच्छा लगता ही है, बट क्रेडिट मैं नहीं ले सकता क्रेडिट मेरा क्रेडिट नहीं है हमारा नहीं। हाँ वो तो मैं भी मानता हूँ, लेकिन थैंक यू सो मच आपके कॉल के लिए। एंड आप सुनते रहे, अपने दोस्तों को भी बताए एंड फैमिली फ्रेंड्स वगैरह को। एंड बताइए, कुछ पूछना चाहेगी, कुछ और शेयर करना चाहेगी हमारे साथ? यस हाँ बिल्कुल, मुझे ये जानना था, जब जैसे अभी बात निकली कि इन्होंने राम जी ने बोला कि भाई मैंने 30 साल शादीशुदा लोगों से पूछा कि कन्वर्सेशन आपने कितना किया, जैसे कि 5 मिनट ही किया, तो मुझे ये जानना था। मैंने ये देखा है, पता नहीं कितना मैंने देखा है या फिर कितना समझा है, मुझे ये जानना है कि क्या पहले के जमाने में, जैसे कि हमारे पेरेंट्स जो है, हम लोग देखते हैं कि चलो उनको कुछ डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है, और मुझे मैं ये देख रही हूँ कि क्या उनमें कमिटमेंट ज्यादा है, वो कपल में कमिटमेंट ज्यादा है, या फिर जो अब जिनको जिनके पास सारे रिसोर्सेज है, तब पहले के जमाने में इतने रिसोर्सेज नहीं थे, और अभी के जमाने में इतने सारे रिसोर्सेज है, सब कुछ अवेलेबल है, तो क्या पहले कमिटमेंट इश्यूज होते थे जो मैंने देखे नहीं कि काफी सेपरेट हो चुके हैं, या फिर अभी के जमाने में इतने सारे रिसोर्सेज अवेलेबल है ताकि एक दूसरे की वैल्यू नहीं है किसी को, कि भाई हाँ ठीक है, इफ यू आर देयर इट्स फाइन, इफ यू आर नॉट देयर आई एम फाइन, तो ये चीज है, या फिर कमिटमेंट इश्यूज के डिफरेंसेस इतने क्यों है, पहले कमिटेड थे अभी नहीं लग रहे हैं, या फिर हाँ। पीपल आर यूज टू सो आई हाँ थिंक ठीक है मैं आपका सवाल अगर सही तरीके से समझाऊं तो क्लेरिफाई करना चाहूंगा। आप देख रही कि पिछले जमाने में लोग कमिटेड ज्यादा थे एक दूसरे से, भले डिफरेंसेस होते थे कमिटेड थे, और आज के करेक्ट जमाने में रिसोर्सेज ज्यादा है, पैसा ज्यादा है, बट कमिटमेंट कम हो गई है, लोग एकदम से अलग हो करेक्ट जाते हैं और अलग होने की बात भी कर लेते हैं, ऐसा क्यों है? करेक्ट ठीक है, तो राम करेक्ट आप कुछ पहले कहना चाहेंगे, फिर मैं बाद में बोलता हूँ। हाँ मैं कहना चाहूंगा, क्योंकि जब मैंने जिन लोगों से बात की थी, तो कहीं ना कहीं जब वो मजाक मजाक में एक दूसरे की बात करते हैं तो थोड़ा बहुत बोलते कि इसने मुझे नहीं करने दिया, ये इसने मुझे वो नहीं करने दिया, लेकिन वो जब गहराई में जाते तो वो एक्चुअल में बात उनके दिल में रह गई होती है जो 25 से 30 साल पुरानी होती है। एंड ये डिसकनेक्शन तब होता है जब व्हेन आपके कुछ इश्यूज अनरिजॉल्व होते हैं काफी ज्यादा टाइम से, वो सेम लोग किसी दूसरे के आने पर उनसे कॉन्वर्जेशन कर सकते हैं, तो ऐसा नहीं है कि उनका नेचर ही है कि बात ना करना, वो एक दूसरे से भी बात करते थे जब वो इनिशियली साथ में थे। तो ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम मुझे लगता है कि किसी भी रिश्ते में हो, चाहे पहले या चाहे अब, जब कोई इशू होता होना तो सबके जीवन में है, लेकिन अगर आप किसी से गलती होगी वो सॉरी बोल दे, समझ ले उस चीज को, आगे बढ़ जाए, क्लोज कर दे उस इश्यू को, रादर देन कॉन्स्टेंटली बैटलिंग एंड ट्राइंग टू प्रूव। कई बार देखा है मैंने हस्बैंड एंड वाइफ के रिलेशनशिप में, इट बिकम्स अ कॉम्पिटिशन। मैंने बहुत हस्बैंड एंड वाइफ कम देखे हैं जो दोस्त की तरह रहते हैं साथ में, दोस्त में जब कोई झगड़ा हो जाता है वो कहते हैं यार सॉरी माफ कर दे यार, गलती होगी अगली बार चलेंगे, लेकिन वो हमेशा एक दूसरे का अच्छा बोलते हैं, अच्छा सोचते हैं, जो अच्छे दोस्त होते हैं। लेकिन हस्बैंड एंड वाइफ में हमेशा बच्चों को पालने से लेकर आपकी फाइनेंशियल चीजों तक हमेशा एक कंपटीशन चलता है कि अच्छा आज मैंने बच्चों को लिया था, आप कल आप लेके जाओ, आज मैंने ये किया कल आप वो करो, तो ये कंपटीशन जब आ जाता है एंड जब अनरिजॉल्व इश्यूज होते हैं, ये दो मेन रीजन लगते हैं मुझे एक ड्रिफ्ट आने में, जहां पर बंदा बात करने से कतराता है कि कुछ बोल दूंगा कहीं प्रॉब्लम ना हो जाए आई थिंक उसकी बिल्कुल सही, आई थिंक देर इज वन पॉइंट ओवर देर, उसकी डीप साइकोलॉजिकल रीजनिंग देखी जाए तो मैंने दो तीन चीज ऑब्जर्व की है। एक है देखो, पिछले जमाने में रिसोर्सेज नहीं थे, वो एक वजह थी, कमिटमेंट रखना पड़ता था, एक जबरदस्ती का कमिटमेंट था, ऐसा नहीं थे वो लोग बहुत मैच्योर थे,
हाँ, आज अगर आप उनसे मिलोगे तो मैच्योर दिखेंगे बट खुश नहीं दिखेंगे। मैच्योरिटी आती है उम्र के साथ, कुछ तो आ ही जाता है। अब क्या करेंगे, अब तो जिंदगी पूरी चलेगी, अब कुछ नहीं कर सकते। तो अब झगड़ने का भी कुछ खास फायदा नहीं है, अलग होने का भी फायदा नहीं है। और उस जमाने में हमसे अगला जनरेशन था तो एक दूसरे पर इंटरडिपेंडेंस ज़्यादा थी, फाइनेंशियली, इमोशनली, साइकोलॉजिकली, फिजिकली। देखो क्यों, आज के ज़माने में अब हस्बैंड वाइफ दोनों ही काम करते, तो फाइनेंशियल डिपेंडेंसी तो कम ही हो गई है। जैसे ही फाइनेंशियल डिपेंडेंसी कम हो गई है, साथ साथ में ऑप्शन भी है। हमारे 1,000 फ्रेंड बनते हैं, अमेरिका में हम रहते हैं, गर्लफ्रेंड बना सकते हैं, हस्बैंड बनाना तो नहीं, वाइफ दया बॉयफ्रेंड बना सकती है, बनाना हो तो ये एक ऑप्शन आ गया है। तो अब आदमी बोलेगा देखो अगर ज़्यादा परेशान किया, या वाइफ बोलेगी ज़्यादा परेशान किया, तो मेरे पास बहुत ऑप्शन है, रिसोर्सेज ज़्यादा है। तो ये एक वजह है कि देखो मैं नया कुछ ट्राई कर लूँगा या कर लूँगी। ये भी एक वजह है कि भाई देखो पैसा तो है ही मेरे पास, तुम अपना कमाते हो, मैं अपना कमाती हूँ, मैं अपनी ज़िंदगी जी सकती हूँ, तुम मुझसे सूट नहीं करते तो मैं अलग हो सकती हूँ। तो कमिटमेंट का तो पहले भी कोई सवाल नहीं था, पहले ऑप्शन नहीं था, आज भी कमिटमेंट का सवाल नहीं है, आज ऑप्शन है। सबसे ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम यही है, दोनों ही केस में चॉइस से लोग नहीं रहते थे साथ में। अभी इस केस में चॉइस होने के बाद भी इंसान जबरदस्ती साथ रह लेता है, उसकी वजह मैंने देखी है। बच्चों के लिए मैं बोलता हूँ, बच्चों के लिए दो दुखी लोगों के साथ रहना बड़ी पनिशमेंट है। इट्स नॉट फन, इट्स वन ऑफ द मोस्ट बिगेस्ट पनिशमेंट। अगर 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 आपके लाइफ में अनरिजॉल्व इश्यूज है तो उसे काउंसलिंग करें, इनको सॉल्व करने की कोशिश करें, इनको गिव अप ना कर दे। तुरंत मैं ऐसा नहीं कहता हूँ हर किसी को गिव अप करके आगे चले जाना चाहिए, पहले देखो क्या है। क्योंकि यही जो गलतियाँ आप ये रिश्ते में कर रही हो, दूसरे रिश्ते में हो सकती है किसी की फिर से हो जाए, वो इंसान का नेक्स्ट रिश्ते में फिर से यही प्रॉब्लम होगा। तो वन शुड बिकम अवेयर व्हाट इज़ द प्रॉब्लम इन मी, व्हाट कैन आई चेंज इन मी नॉट इन द अदर टू मेक माई लाइफ बेटर। अगर वी आर कॉन्स्टेंटली कंप्लेनिंग पर्सन और वी आर कॉन्स्टेंटली इग्नोरिंग पर्सन, तो हम लोग कभी कंप्लेन ही करते थे, कभी हम इग्नोर ही करते थे, कुछ भी कोई आदमी बोले उसको सेंसिटिवली सुनते ही नहीं है। तो ये सब चीज़ों को हम अपने अंदर सुधार लाए, अपने अंदर सुधार आएगा तो वी विल बिकम अ बेटर पर्सन, एंड वंस वी बिकम बेटर पर्सन कई इश्यूज अपने आप गायब हो जाएंगे। बेटर यानी कि यू विल बिकम अ न्यू पर्सन, पुरानी आदतें छूट ही जाएगी। और इन आदतों को छोड़ने के लिए अगर एक बार पहचान लिया जाए कि ये आदत है, सपोज मुझ में एक बुराई थी, मैं अजम्पशन कर लेता था, क्योंकि अगर कोई मुझसे बात नहीं करता है और मेरे सवाल का जवाब नहीं देता है, कई बार ऐसा हो जाता है कि पीपल चूज नॉट टू आंसर एंड हम सवाल पूछते हैं, उनको अच्छा ना लगे शायद सवाल से, उनको दुख हो गया, तो मैं थोड़ी इंतज़ार करता, एक हफ्ता दो हफ्ता, फिर मैं कुछ अजम्पशन करता। माइंड को अजम्पशन, माइंड नीड्स क्लोजर। अगर माइंड लिम्बो में नहीं रह सकता, उसे क्लोजर चाहिए। तो ये अनरिजॉल्व टाइम में कुछ सोचने लगता है माइंड कि ये वजह होगी, शायद इस वजह से उन्होंने ऐसा किया होगा, कि इस वजह से बोलना बंद कर दिया होगा। और माइंड इतना इंटेलिजेंट है कि 10 वजह ढूंढ लेगा, 10 में से एक तो होगी। देखो दुनिया में कुछ लिमिटेड परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन है, पर फिर भी कुछ 11वीं भी हो सकती है, बट 10 में से एक हो जाने के चांस ज़्यादा है। तो हम बोले मैंने सोचा था, मैंने कहा था ना, हम ऐसा कहते हैं। तो हमें इन वजहों को निकाल के बाहर सोच, अजम्पशन मुझे नहीं करना था, सो आई लर्न दैट। तो इसी तरह से हर किसी को देखना चाहिए, अजम्पशन ना करे और अपनी लाइफ की क्या प्रॉब्लम उसको एनालाइज करें। यू हैव टू फाइंड योर ओन प्रॉब्लम एंड देन इवेंचुअली सॉल्व इट। हम अभी ऑफ एयर हो गए, विल गो ऑन एयर एंड कंटिन्यू टॉकिंग। अभी क्या है कि बीच में एड ब्रेक आ गया, बट हमें ऐप पे लोग सुन सकते हैं, सो या इन दैट वी कैन कीप टॉकिंग। सो मेरा ये कहना है कि यू शुड ट्राई टू फाइंड व्हाट इज रॉन्ग विथ मी। ऐसा नहीं है कि अपने को सेल्फ डाउट में ले जाना है, बट एटलीस्ट इंट्रोस्पेक्ट एंड सी कहीं हम अपने आप को सुधार सकते हैं, कुछ कुछ चेंज ला सकते हैं, तो उस वजह से भी रिश्ता बच सकता है। बट मेजोरिटी टाइम्स अगर आज के ज़माने में कमिटमेंट एक तरफ बढ़ी है, वो अच्छा है, कमिटमेंट कम नहीं हुई है। पिछले ज़माने में कमिटमेंट कम थी और हिम्मत भी कम थी, आज के ज़माने में लोगों की कमिटमेंट प्रेम के प्रति बढ़ी है और आनंद के प्रति बढ़ गई। अगर मैं खुश नहीं हूँ, मैं प्रेम में नहीं हूँ, तो मैं जीवन बदलने को तैयार हूँ। सी आई वुड से टुडे द पीपल आर मोर कमिटेड टू हैप्पीनेस एंड लव देन देवर इन द पास्ट। पास्ट देवर कमिटेड टू सिक्योरिटी, सेफ्टी, देवर कमिटेड टू
मैनी अदर थिंग्स द ऑल द एडजस्टमेंट्स कॉम्प्रोमाइज उनको ये सिखाया गया था कैसे भी करके एक बार शादी हो गई तो हस्बैंड के घर से सिर्फ मर के निकलना है, उसके पहले नहीं निकलना है. तो जो कंडीशनिंग थी कमिटमेंट नहीं थी, वो बेचारे का हिप्नोसिस हो गया था. उन जमाने के लोगों के दिमाग में हिप्नोसिस कर दी गई थी. लेकिन समथिंग दैट यू कीप सेइंग फ्रॉम बचपन से सुनते आएंगे तो वो दिमाग में बहुत गहरी चली जाती है, तो उससे बाहर निकलना डिफिकल्ट हो जाता है. जॉर्ज गुरजेफ की एक कहानी मुझे याद आती है इस पर. जॉर्ज गुरजेफ कजाकिस्तान के पास एक गांव में चला गया था. तो वहां पर क्या करते थे, एक सिस्टम था बचपन से, एक लकीर बनाने का सिस्टम था. वो एक लाइन दौड़ दे बना लेते थे और बोले कि इस लकीर के बाहर अगर तुम निकले तो निकल ही नहीं सकते, संभव ही नहीं, निकले तो जान ही चली जाएगी. ऐसा एक माइंड कंडीशनिंग वेरी चाइल्डहुड से करते थे वो लोग. तो बड़ा भी हो जाता, 50-70 साल का बूढ़ा भी हो जाता, वो लकीर क्रॉस ही नहीं कर पाता. तो दैट वॉज सो डिफिकल्ट फॉर पीपल, एंड वो लकीर के पास भी नहीं जा पाता था. तो ऐसे ही अगर कोई कंडीशनिंग कर दी हो, सम डीप कंडीशनिंग इज डन विद पीपल, देन दे विल नॉट बी एबल टू टेक एक्शन अगेंस्ट इट. एंड उन लोगों पे मुझे दया आती है कि वो नहीं कर पा रहे, डिसीजन नहीं ले पा रहे. आज के ज़माने में पीपल हैव बिकम दैट कंडीशनिंग हैज ड्रॉप्ड एंड दे आर एबल टू मेक अ डिसीजन बेस्ड ऑन वॉट दे रियली फील एंड सेंस. But I would say they should be more cautious, more aware to see what they can change within themselves before they make any rash or harsh decision to run away or move on. Okay? ऐसा होना चाहिए, but होगा कि नहीं मुझे नहीं पता. और इसके लिए tools available है. Decision, ऐसे conditioning को remove करना हो तो psychologist के पास भी tools है, और ध्यान भी किया जा सकता है, कुछ meditation techniques, उससे ये पुरानी आदतों को एकदम जड़ से निकाल दिया जा सकता है और नए तरीके से जीवन जीना शुरू किया जा सकता है. इसलिए कहते हैं कि ध्यान से जीवन रूपांतरित हो जाता है. मेडिटेशन कैन चेंज योर होल लाइफ बिकॉज उससे पुरानी सारी आदतें गिर जाएगी और एक नए इंसान का जन्म होता है. वेरी नाइस रिपोर्ट. एंड जब आपने ये बात की साइकोलॉजिस्ट की, मैं डेलेस की जनता से कहना चाहूंगा कि वी आर ऑल्सो ब्रिंगिंग इन अ वेरी रिनाउंड साइकोलॉजिस्ट, जो उनका नाम है शिवालिक. एंड वो दे ऑल्सो यूज, पुरुष भाई मुझे नहीं पता था कि हिप्नोसिस का इन टर्म्स ऑफ साइकोलॉजिकल हीलिंग टू आइडेंटिफाई कि आपके सबकॉन्शियस माइंड में कहाँ पर देर इज चीज जो आपको बॉदर कर रही है. जो मैंने जब उनसे बात की टू इन्वाइट हर ऑन द शो, उन्होंने यह मुझे प्रिंसिपल बताया कि देर इज हिप्नोसिस यूज इन इन दैट. एंड ऑफकोर्स स्पिरिचुअल थिंग ऑल्सो हेल्प इन काइंड ऑफ हीलिंग ऐसी चीजों से. सो इट विल बी वेरी इंटरेस्टिंग टू हैव हर. मैं बस डेट्स फाइनलाइज कर रहा हूँ, बट वंस शी इज हियर इट विल बी अ वेरी इंटरेस्टिंग कॉन्वर्सेशन. एंड वी विल डेफिनेटली आस्क मैम योर कॉल, योर क्वेश्चन. इट वॉज अ वंडरफुल थिंग. आई होप पूर्वेश भाई हैज एक्सप्लेन इट टू यू. बट अगर आपको कोई कॉमेंट है तो प्लीज आप कह सकते हैं. श्योर, थैंक यू. बहुत ही अच्छा लगा सुन के. और काफी मुझे ये चीज, मैंने ये मुझे ये चीज जानना है कि सॉरी मैं थोड़ा सा फिर से एलोबरेट कर रही हूँ. मुझे ये चीज ये है कि अगर आपने कहा कि भाई रिसोर्सेस अवेलेबल है बाहर, तो इसकी क्या मतलब, आप अगर 10-15 साल या 7-8 साल आप रह नहीं पाए, दो लोग अगर रह नहीं पाए साथ में, और मान लो कि आपको कोई और फ्रेंड मिला है जिससे आपको बात करना अच्छा लग रहा है, मे बी 1 साल 2 साल 3 साल 4 साल मान लो 5 साल तक भी आपने बात किया और आपने आपको वो अच्छा लगा, बात करना अच्छा लगा, आप कंफर्टेबल हो, तो इसकी क्या गारंटी है कि अगर आप जो आपका 10-15 साल का रिलेशन है वो आप खत्म कर रहे हो और आप कहीं नए से शुरू कर रहे हो, दैट ऑल्सो विल नॉट रीच टू द पॉइंट वेयर इट हैज रीच द पॉइंट विथ योर वाइफ और विथ योर हस्बैंड. अच्छा सवाल है. पहले तो जो मैं कहूँगा वो शायद कोई ज़्यादा लोग एग्री ना हो इस बात में, पर डिस्क्लेमर पहले दे देता. ध्यान से पुरवेश भाई. मेरा तो मैंने ये बार बार लोगों से जब मिला हूँ कहा है, और आज भी मैं अभी रेडियो पे भी कहता हूँ, अगर जीवन में और रिश्ते में प्रेम नहीं है और प्रेम चला ही गया है तो रिश्ता मर ही गया है, तो लाशों को ढोने का कोई मतलब नहीं है. देखो बड़ा स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट दे रहा हूँ, और अगर वो
मरा हुआ रिश्ता है उसको आप जीवंत नहीं कर सकते, उसकी पूरी कोशिश कर लो, साइकोलॉजिस्ट, काउंसलर, मित्रों से मिलके, फ्रेंड से मिलके, उनसे बात करके अगर रिश्ता फिर से जीवंत नहीं हो पा रहा है तो इट विल स्टिंक, वो बदबू ही देगा, तो उसे फिर बहुत संभालने का कोई मतलब नहीं है। दूसरा, अगर किसी और से प्रेम हो रहा है, बात हो रही है, तो डर लगता है कि फिर से हमारा वही रिश्ता, वही रिश्ते का जो पहले का हाल था ऐसा इसका नहीं होगा, उसकी क्या गारंटी है? कोई गारंटी नहीं है, बिल्कुल हो सकता है सेम अशर हो, बट अगर ट्राई नहीं करोगे तो पता नहीं चलेगा। और एक चीज़ याद रखना पड़ेगा, जब उस रिश्ते में जा रहे तो पुराने रिश्ते में जब अलग होते टाइम, इस वजह से अलग नहीं होना का सामने वाले की क्या गलती हुई, अलग होते टाइम एक ही चीज़ याद रखना, मैंने क्या गलतियाँ की। अगर वो याद रखा, लिस्ट बनाया कि ये पुराने रिश्ते में सामने वाले ने हमें क्या कहा, मेरी क्या क्या गलती थी, तूने ऐसा किया, तूने वैसा किया, ऐसा कहा होगा। जब भी अलग होंगे, दो लोग हैं अलग होंगे, तो सामने वाला हमें बहुत हमारी बुराइयाँ गिनवाएगा, वो सारी बुराइयों का लिस्ट बना लेना और नए रिश्ते में उन बुराइयों को थोड़ा हैंडल कर लेना, तो शायद है कि नया रिश्ता अच्छे से चला जाए। अरे क्या बात कही है, अपने फीडबैक को ऐसे लेते हैं। The most positive criticism. और तो आई एम सॉरी बट दैट्स अ फैक्ट ऑफ लाइफ। बट पहले मैं कहूँगा, नए में जाने से पहले पुराने को पूरी पूरी तरह से देख ही लो, शायद कुछ बाकी ना रह गया हो, कुछ गलती हमारी ना हो सुधारने की, उससे शायद सुधर जाए तो रिश्ता अच्छा हो जाए। किसी के साथ 10 साल, 15 साल, 7 साल निकाला है, अगर वो सुधर सकता है तो अच्छा ही है, बट अगर बहुत ही चीज़ें बहुत वो हो गई है, कॉन्वोल्यूटेड, और नहीं सुधर सकता है, तो हिम्मत रख के नए रिश्ते की तरफ मुड़ना ज़रूरी है। बट एक चीज़ याद रखना, सामने वाले की ही गलती नहीं होती, गलती हमेशा दो तरफ होती है, और सामने वाले की गलतियों को याद भी मत रखना, क्योंकि उससे हमारा कोई फ़ायदा नहीं है। हमारी गलतियों को हम याद रख लेंगे, उनको सुधारने का हमें कोई मौका, हम सुधार सकते हैं, उनको चेंज किया जा सकता है, तो वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। वेरी नाइस, ये मेरा काम, यू टेल मी। मैंने बहुत हैवी कर दिया कॉन्वर्सेशन, मेरे को जोक सुनाना पड़ेगा, मैंने बहुत ही डिफिकल्ट कर दिया कॉन्वर्सेशन। नहीं, बहुत आपने सही बात की। मेरा एक और सवाल है इसके बाद भी, तो आप कंप्लीट करें, मैं एक और सवाल। मेरा कंप्लीट हो गया, बोलना, आप बता सकते हैं आगे। सीमा जी, संगीता जी, हाँ, मैंने ये भी सुना है कि जैसे कि शादी है, इज इट रियली अ गर्ल थिंग मोर देन अ बॉय, या फिर मर्दों की रिक्वायरमेंट कम होती है, मतलब वाइफ से या फिर औरत से? बहुत अच्छा सवाल है ये, तो बहुत सुंदर सवाल पूछा आपने। देखो, दोनों की अपनी रिक्वायरमेंट्स है। राम, आप पहले कहो कुछ, फिर बाद में मैं कहता हूँ, इफ यू हैव एनी थॉट्स यू वांट टू शेयर। यस, डेफिनेटली। आपने जो मैं पहले एक पॉइंट पिछली बात के कह देता हूँ कि हम जब रिश्तों की बात करते, मैंने काफी सारे कपल को देखा है जो अलग हो चुके हैं, लेकिन दे आर, ऐसा नहीं है कि दे आर बैड पीपल, वो दोनों ही अपनी अपनी जगह पे अच्छे इंसान होते हैं। और कई लोग होते हैं जिनमें वो रिश्ते नहीं चलते, इवन जो साथ में रहते हैं एक दूसरे को ब्लेम करते हैं, बट हमें शायद वो ब्लेम नहीं लगता, हमें नॉर्मल बात लगती है कि हाँ चलो इतना तो होता ही है, बट वो उनके अंदर पर्सनल इक्वेशन में इतनी बड़ी बात हो जाती है कि वो उसके पार नहीं देख पाते। तो मैं जब सोचता हूँ इसको, ये मे बी ये ह्यूमन साइकोलॉजी है, जब आप एक ही बंदे के साथ 24 घंटे सुबह उठने से साथ रात को सोते तक एक ही बंदे के साथ आप रह रहे हो, आप अपना टाइम नहीं ले रहे हो, आप अवेयर नहीं हो, आप ये नहीं समझ रहे हो कि आप इंडिविजुअल सोल हो, वो भी इंडिविजुअल सोल है, जब आप एक स्पेस नहीं देते हो टू ऑल्सो रिचार्ज योर सेल्फ and bring something new to the relationship and always looking for the other person to give you something, तब ये problem होती, ये सबसे बड़ी problem देखी मैंने। फिर क्या होता है कि आपको जो चीज़ें हर बंदे में, अगर 100 चीज़ें अच्छी है तो 10 चीज़ें खराब होंगी ही होंगी। फिर आप पहले जब मिलते हो तो आपको 100 चीज़ें ही नज़र आती है पहले 3-4 साल, उसके बाद ऐसी ऐसी चीज़ें हो जाती है फॉर सम रीज़न। ये ह्यूमन साइकोलॉजी है, क्या किसी की गलती नहीं है, बट अगर आप अवेयर नहीं हो, आपने एनालिसिस नहीं किया है, आप सोचते नहीं हो, आप डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं पूछते हो अपने आप से, अपने पार्टनर से, तो वो धीरे धीरे ह्यूमन साइकोलॉजी, माइंड आपको क्या करता है कि आपका फोकस वो 10 चीज़ों पे कर देता है। अब आपको वो साइकोलॉजिकल रीजन में शायद पॉइंट कर सकता हूँ, जानता हूँ क्या है। हाँ, मुझे लगता है जब प्रेम फील नहीं होता है ना, व्हेन यू डोंट फील लव्ड और केयर्ड फॉर, तो नेगेटिव चीज़ें देखने लगते हैं हम। देखो, जब हम एक बहाव फील नहीं करें, प्रेम क्या है, एक
एक दिल से दूसरे दिल की तरफ बहती हुई एनर्जी का एक्सपीरियंस. व्हेन लव इज फ्लोइंग वी फील सर्टेन एनर्जी कमिंग टू अस एंड सर्टेन एनर्जी गोइंग फ्रॉम अस. लेन देन एक एनर्जी का है. वो फील होना बंद हो जाता है तो हम देखते क्यों बंद हो गया, उसके लिए फिर हम सोचने लगते, तब हमें सारी नेगेटिव चीजें दिखने लगती. हाँ करेक्ट, ये भी बहुत अच्छा पॉइंट है. लेकिन मुझे इसमें कई बार ऐसा होता है कि हमें पता भी नहीं होता कि प्रेम है क्या. कई लोग 90% ऑफ द पीपल अटैचमेंट को प्रेम समझ लेते हैं, सेक्स को प्रेम समझ, हाँ, सिर्फ सेक्स को प्रेम समझ लेते हैं, राइट. अटैचमेंट को, पॉसेसिवनेस को प्रेम समझने लगते हैं, हाँ, जेलेसी हाँ. को प्रेम समझने लगते हैं कि ये पार्ट है प्रेम का. नहीं, तो फर्स्ट ऑफ ऑल, हाँ, फर्स्ट ऑफ ऑल हमें पता ही नहीं है कि लव का डेफिनेशन क्या है. हम वही सोचते हैं जो हमें सोसाइटी ने बताया. वी आर जस्ट अ प्रोडक्ट ऑफ द सोसाइटी बिकॉज वी डोंट, जो हमें दिमाग दिया गया है हम उसकी इंसल्ट करते हैं बाय नॉट थिंकिंग बाय ओह यस यस यस. वो पहले तो सफाई करनी पड़ेगी. अब मैं उनके अगले सवाल, अब सेकंड हाँ, सवाल करेक्ट. लास्ट सवाल जो आपने पूछा वो आप फिर से रिपीट कर दीजिए. आपने फिर, आपने ये पूछा था कि व्हाट वाज द क्वेश्चन. मैंने ये पूछा था कि द क्वेश्चन वाज कि इज इट अ मोर शादी होती है, इज इट मोर नीड, शादी की जो नीड होती है, इज इट मोर लाइक अ फॉर अ बॉय और फॉर अ मोर मोर फॉर अ गर्ल देन अ बॉय. आई थिंक आई विल लुक एट इट. ज्यादा और समझ ज्यादा होती है मर्द होता है. बिल्कुल समझ, दोनों तरफ नीड्स है ना. देखो कुछ नीड्स दोनों तरफ है, कुछ नीड्स कॉम्प्लीमेंट्री है और कुछ अगेंस्ट ईच अदर है. देखो बेसिक फिजिकल नीड है, सेक्सुअल नीड्स है, हॉर्मोन्स होते हैं, तो दोनों की ही होती है नीड. तो मेंस की और वुमेंस की दोनों की, डिपेंड्स ऑन देयर पर्सनालिटी, अपब्रिंगिंग एंड फूड दे ईट. कम ज़्यादा थोड़ी इधर उधर होती है, दोनों की होती है. उस लेवल पे कंपैटिबिलिटी हो तो एक रिश्ता तो ठीक हो जाता है, चलो एक लेवल पे ठीक हो जाता है. दूसरी नीड होती है साइकोलॉजिकल लेवल पे. साइकोलॉजिकल लेवल पे वुमन की नीड थोड़ी अलग होती है और मैन की थोड़ी अलग होती है. साइकोलॉजिकल लेवल वुमन को एक सिक्योरिटी और सेफ्टी चाहिए, मेन को एक ग्राउंडिंग और फ्रीडम चाहिए. उसको आज़ादी की ज़्यादा ज़रूरत लगती है, जब वुमन को फ्रीडम की इतनी इम्पोर्टेंट नहीं, उसको सिक्योरिटी सेफ्टी और उसकी ज़्यादा ज़रूरत लगती है. और मेन को सिक्योरिटी खाली है, मेरी वाइफ है, इतना जानना ही ना फिर उसके लिए अपनी फ्रीडम और अपनी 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 मस्ती में रहना ज़्यादा उससे अच्छा लगता है. तो ये दोनों चीज़ों में थोड़ा फर्क हो जाता है. तो इसमें टकरार हमेशा रहती है कि भाई तुम मुझे ज़्यादा ध्यान नहीं देते हो, वाइफ की यही कंप्लेन हमेशा रहती है. और हस्बैंड बोलती है तुम मुझे छोड़ती नहीं हो, मुझे थोड़ा सा स्पेस दे दो भाई. स्पेस स्पेस का कॉन्सेप्ट हस्बैंड का है. वाइफ कभी हस्बैंड से ज़्यादा स्पेस नहीं मांगती है, वाइफ मदर इन लॉ से स्पेस मांग लेगी. मुझे तेरी फैमिली से स्पेस चाहिए, तुझसे स्पेस नहीं, तू तो मेरा होके रहे बट मुझे किसी और फैमिली से स्पेस चाहिए. ये मेरा ऑब्जर्वेशन रहा है. 100% आई अग्रीड. हाँ लेकिन अगर वैसे अगर आप इफ यू पॉइंट अ गन टू माई हेड एंड आस्क मी, तो आई विल हैव टू से यस कि वुमन के लिए ज़्यादा बेनिफिशियल है मैरिज रैदर देन मैन. ये सब बात एक्नोलेज्ड कि हाँ दोनों की नीड है, दोनों का ये है वो है जो भी है, लेकिन लेकिन मुझे बिकॉज आई हैव अ रीज़न फॉर दैट, क्योंकि मैंने देखा है व्हेन आई एनालाइज द स्पेशली आफ्टर पेरेंटिंग वंस दे हैव अ किड, मैंने मेन का इतना ज़्यादा बिहेवियरल चेंजेस नहीं देखे हैं. बट वेन अ गर्ल हैज अ चाइल्ड, उसको उसका देर इज अ वेरी बिग पर्पज ऑफ अ लाइफ, उनको अचीवमेंट लगती है, दैट इज वन ऑफ द बिगेस्ट सक्सेस दैट दे हैव आफ्टर डिलीवरिंग अ चाइल्ड. तो उनको ऐसा लगता है कि उनकी लाइफ तो ऑलरेडी सक्सेसफुल हो चुकी है मे बी काइंड ऑफ, जबकि मैन इज स्टिल स्ट्रगलिंग कि हाँ ये तो था, अब मुझे इसको प्रोवाइड करना है, आगे करना है, वो भी जो भी करना है. लड़कियां भी करती है बट उनको एक चीज हमेशा फुलफिलमेंट लगती है और मेन की फुलफिलमेंट बाकी रहती है, उसे नीड. तो एक लेवल तक वुमन को नीड रहती है, अगर बाद बच्चा आने के बाद मेन की नीड ज्यादा होती है वाइफ के लिए, आप ऐसा कह रहे हो. करेक्ट. एंड उनके बाद उनका बिहेवियर चाहिए, उनके एटीट्यूड में फर्क आ जाता है. जनरली आप देखना सास के सामने लड़की नहीं बोलती है जब तक वो माँ ना बन जाए, जब वो माँ बन जाती है उसके बाद उसको एक अलग पावर आ जाता है. आई थिंक हमारे कॉल्स बज रहे एक के बाद एक कॉल्स बज रहे. सो आपके सवाल का जवाब आपको मैंने शायद दिया है सीमा जी. तो दोनों की अलग अलग नीड्स होती है, अलग अलग टाइम पे फुलफिल होती है. सो वील गेट अदर कॉलर्स ऑन द कॉल, लेट मी आंसर. थैंक यू सो मच फॉर योर कॉल. थैंक यू सो मच चंद्र जी. गुड मॉर्निंग. Very good morning, Purveshi and Ramji. You guys are rocking today.
गुड मॉर्निंग सर. थैंक यू. वी हैव वन मोर कॉलर. शुड वी गेट हिम ऑन एयर टुगेदर विद अस? हाँ हाँ कर लेते हैं. एक सेकंड. अरे वो कट गया फोन. आई थिंक माय सिस्टम वोंट अलाउ मी टू पिक अप अगेन. आई थिंक यू कैन कॉल मी अगेन वंस वी फिनिश विद दिस कन्वर्सेशन सर. हूएवर इज ट्राइंग टू रीच मी. सो आई पर्सनली फील दैट आई डोंट नो अबाउट द नीड एट अ सर्टेन टाइम ऑफ लाइफ द सेक्स इज नॉट इंपॉर्टेंट. यू नो यू जस्ट वांट टू हैव समवन विद यू एंड I think more important than to look at whose need is greater is to look at why are you getting married, because culturally and all that, you are getting married to propagate and of course create some happiness for you and all that, but in the meanwhile the focus is on the next generation, like what are you going to create together. And I think that gets missed whenever we are so individually focused. I'm not saying you sacrifice yourself, but at the same time, culturally, like growing up in India, the big part of that marriage equation was the social support which was available, and also the focus was next generation, the family, and everything else. So that's what I have to add to everything you just said. Sure, definitely. That's a good point. And good thank point. You for calling. And I think another caller who was calling, now you can call in and we'll get your call on air. Hold yes, on. I will quickly make a point. Chandra ji, thank you so much for your call. You are a very dear listener. You have a call, it's fun. But the thing about societal support, ki baat kar rahe, wo I completely agree. I think, one second, we caller, have caller, okay. caller. Yes. Yes. Good morning, you are listening to Funasia Radio. Let's talk. And tell us, what do you want to say? हाँ जी, गुड मॉर्निंग जी. आपने टॉपिक तो अच्छा छेड़ा, बट आप लोगों से मैं सहमत नहीं हूँ. बिल्कुल बताइए. मैं बिल्कुल सहमत नहीं हूँ जो आप बोल रहे हो. यू नो वी आर सेइंग दैट वुमेन व्हेन दे डिलीवर ए बेबी दे फील दैट दे हैव अचीव्ड इन लाइफ, बट वी नीड टू अंडरस्टैंड द अमाउंट ऑफ मेंटल प्रेशर, मेंटल health issues that they go through when they're delivering the baby. Okay, if you look at the numbers, world ki population 2019 before COVID was 7.4 billion, out of which 1 billion people were suffering mental health, or men to women ratio is 3:1. Okay, the US ki population right now 2022 mein is about 334 million, out of which 50 million are suffering from mental health issues, and 3:1 ratio yahan bhi hai. So it is very easy for us to say as men ki bhai unhone achieve kar liya, it is more of a gain for them in the marriage, but we never understand the mental issues that go through for a woman to go through in the life of journey. I think you have a point, definitely, and you have brought some very interesting statistics and data points that woman has to go through lot of problems and think they have to go through lot of suffering. And I think generation is... हम क्या करते हैं, हमारे ना गुरु ग्रंथ साहिब में, हमारी पंजाबी में भाई गुरदास जी हैं, उनकी 40 वारें लिखी हैं. ठीक है, उनकी एक वार में लिखा है कि ये जो सृष्टि बनी है ना, सृष्टि बनी है, आदमी का सीमन गया है बनाने में, हमने पानी पिता को दर्जा दिया गया है पानी का, ठीक है जी, और औरत है वो खून से बच्चे को बनाती है. तो हमने क्या किया है, बेसिकली वी हैव गिवन अवर सीमन, इट इज द वुमन दैट इज बेयरिंग द चाइल्ड विद हर ब्लड टू ब्रिंग अस बर्थ. ठीक है, और तो उनका जहां खून जा रहा है टू मेक ए पर्सन, एंड वी आर जस्ट सेइंग कि भाई दे हैव अचीव्ड समथिंग इन देयर लाइफ एंड दे गेन मोर इन ए रिलेशनशिप विद मैन, आई थिंक इट इज अंडरमाइनिंग द जर्नी ऑफ अ वुमेन ऑन ए मंथ ऑफ वुमेन्स मंथ डे. आई थिंक अच्छा, आई विल आंसर दैट पुरेश भाई. सत श्री अकाल पाजी. फर्स्ट ऑफ ऑल वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह. अच्छा, मेरा आई थिंक ये पॉइंट
वो एक अलग पॉइंट था, ये एक अलग पॉइंट था, बट यस उनका कोई अंडरमाइन नहीं कर रहा है एंड आई अग्री कि उनकी लाइफ इज मच मोर डिफिकल्ट बिकॉज फर्स्ट ऑफ ऑल वंस दे हिट प्यूबर्टी उनके पीरियड्स जब शुरू होते हैं इट बिकम्स वेरी डिफिकल्ट बिकॉज देर आर सो मेनी हार्मोनल चेंजेस गोइंग ऑन. काफी बार तक झगड़े हो जाते उस चीज में और उनको खुद को नहीं पता होता क्योंकि पिछले जमाने में कोई इस बारे में खुल के बात नहीं करता था कि आपके हॉर्मोन्स ऊपर नीचे होंगे, आप इरिटेटेड होंगे. उनको बस अलग कर दिया जाता था एंड उनको एक मिसट्रीट किया जाता था, लेकिन नोबडी टॉक्ड ओपनली कि हाँ इन इन पाँच दिनों में, छः दिनों में ये आपका यू माइट गेट अपसेट अबाउट अनजस्टिफाइड थिंग्स. सिमिलरली जब उनको मेनोपॉज होता है इट बिकम्स वेरी डिफिकल्ट, वुमेन रिएक्ट वेरी डिफरेंटली जब होता है. तो जो नेचर ने उनको बनाया है वो नेचर, हमारा तो कोई इसमें इम्पैक्ट नहीं है ना, मर्द ने उसको नहीं बनाया ऐसे, जो नेचर ने उनको बनाया है नेचर ने ही उसको इस तरीके से बनाया है जहाँ पर उनकी लाइफ डिफिकल्ट बनाई गई है उसमें. ये तो बहुत आसान आपका कहना है कि यार नेचर ने बनाया है उनकी लाइफ डिफिकल्ट है, बट एज ए मैन वी कैन अंडरस्टैंड अप्रिशिएट इट ना. वी शुडंट बी अंडरमाइनिंग देयर जर्नी. जो ऊपर वाले ने बनाया है दैट इज वी कांट चेंज दैट, ओके, बट एटलीस्ट वी हैव टू रिस्पेक्ट एंड अप्रिशिएट द जर्नी ऑफ ए वुमेन इन अवर लाइफ. आई थिंक यू आर राइट राम. आज तो आपकी नहीं नहीं वो तो मैं अप्रिशिएट करता हूँ. मैंने ये नहीं कहा कि मेरी मदर की, मेरी भी डॉटर है. आज का शो आपकी वाइफ को मत सुनाना वरना आप प्रॉब्लम में रहने वाले. नहीं मेरे को तो गुस्सा आया थोड़ी देर के लिए. मैंने कहा यार सुबह सुबह एक तो मैंने रेडियो लगाया है, राम के गाने में सुनने वाला था या कोई मार्विन आया नहीं अभी तक, टाइम चेंज हो गया है तो मैं तो मार्विन या किसी को एक्सपेक्ट कर रहा था. आप लोगों ने टॉपिक ऐसा छेड़ रखा है सुबह सुबह. नहीं नहीं पूरा मत मानिए. ऊपर से आप वुमेन्स मंथ में बात ऐसे कर रहे हो कि दे गेन मोर इन देयर जर्नी देन फ्रॉम मैन. आई थिंक इट इज नॉट राइट. आई थिंक इट्स इक्वल. मेरे हिसाब से दोनों को ही कुछ नुकसान भी है कुछ फायदे भी है. रिश्तों में सबका लेन देन चलता है. ऐसा उनका, है उनका नुकसान ज्यादा है. हमारा तो कुछ भी नहीं है यार. मेरा तो देखो आप आपकी बात से मैं तो 100% सहमत हूँ. पोएम भेजता हूँ. हाँ भेजिए. आपको समझ में आ रही है मेरे पोएम लिखा हुआ है भेजूंगा. कितनी कुर्बानियां औरत करती है. आई थिंक शी इज द बिगेस्ट मल्टीटास्कर इन अवर लाइफ. हम तो खाली काम करते हैं खा के सो जाते हैं. आप ये पोएम भेजिए मुझे. मेरा नंबर लिख लीजिए 214-395-6757. ये नंबर एक सेकंड में लिखिए. ये रिकॉर्डिंग है. 214-395-6757. हमें मौका मिलता है आज कल में जब भी हम आएंगे तो ये पोएम हम पढ़ के सुनाएंगे. अभी आप ड्राइव कर रहे हैं शांति से ड्राइव कर लीजिए. हमें भेजिएगा एक दो दिन में. स्टे ट्यून्ड. मैं ये पोएम जरूर सुनाऊंगा लोगों को. और राम आज तो तुम्हारी खैर नहीं है. राम ऐसा बोले कैसे शो पे आके बोले. अभी यहाँ सामने होते तो मैं अभी डंडा लेके आ जाता. मतभेद हो सकता है, मनभेद नहीं होना चाहिए. वी कैन हैव डिफरेंस ऑफ ओपिनियन, वी कैन अग्री टू डिसएग्री, बट दिल का भेद नहीं होना चाहिए. आप भी देखो मैं भी अलग बात कह रहे हो लेकिन मुझे गुस्सा नहीं आ रहा. मुझे लेकिन आपको भी मैं कुछ चीजें भेजूंगा तो आपका नंबर जरूर भेजेगा पुरेश भाई को. मैं भी आपको कुछ चीजें भेजूंगा. ठीक है हम डिस्कस. आप दोनों को मुझे तो वुमन से प्रेम है और हमेशा है रहेगा. ये रेडियो पे खुलेआम बोल रहा हूँ, इसमें कोई टेंशन नहीं है. ठीक है. और रिस्पेक्ट भी है. वुमन से तो मुझे भी प्रेम है भाई. मेरी बच्ची है, मेरी छोटी बच्ची है. मैंने कब कहा कि उनसे ना. चलो थैंक यू सो मच. थैंक यू फॉर जॉइनिंग. फ्रेंड्स टू जॉइन अस कॉल अस 972-235-5555. आपके कमेंट्स, आपके क्वेश्चंस, आपके एग्रीमेंट्स और डिसएग्रीमेंट्स, वी आर हियर टू हियर देम. वी एंजॉय देम. होप यू आर एंजॉयिंग द शो. अगेन यू आर लिसनिंग टू लेट्स टॉक विद राम एंड प्रेम. नाउ मेरे बहुत नाम है, मेरा एक नेम प्रेम भी है, तो मुझे जो अच्छा लगता है तब उसी नाम से पुकार ले तो अपने आप को भी.
हमें एक बात तो आज पता चल गई कि हमारा शो सुना तो जा रहा है. हाँ, सुना जा रहा है, इसे बोलने में ध्यान रखना चाहिए. हमें बहुत ध्यान रखना चाहिए, बट नो प्रॉब्लम, हमें मजा भी करना चाहिए. हाँ, तो हमें अपने जो हम अपने विचार दर्शा रहे जो उस मोमेंट में आ रहे हैं, इससे कोई स्पेसिफिक हमारा वो नहीं है. हाँ, हमारा कोई ऐसा नहीं है कि ये किसी को किसी को जजमेंट नहीं देते हम लोग. बट वेरी नाइस. अब हमारे पास 4 मिनट बचे हैं, ऑलमोस्ट 4 मिनट में शो खत्म होने वाला है. तो ये एनी कॉलर वांट्स टू कॉल, दे कैन कॉल अस 972-235-5555. यार नंबर भी भूल गया मैं. 972-235-5555. यू कैन कॉल अस एंड जॉइन अस, मेक योर कमेंट्स, शेयर योर कमेंट्स एंड नॉलेज. वी विल लव टू हियर फ्रॉम यू. बट ये बात मुझे अभी भी वो संगीता जी का सवाल था कि किसका वो कह रही थी ना, किसकी ज्यादा जरूरत है. आई थिंक दोनों की ही जरूरत है, अलग अलग कारणों से है. जरूरत के कारण अलग है, दोनों की एक दूसरे की जरूरत है. एक लेवल तक हम एक दूसरे के पूरक है. वी फुलफिल ईच अदर अप टू सर्टन लेवल, एट फिजिकली, इमोशनली, साइकोलॉजिकली, एट एनर्जी लेवल. हमारा मेल और फीमेल एनर्जी का भी थोड़ा डिफरेंस रहता है. उस लेवल तक तो, 4 लेवल तक तो मैंने देखा है, वी फुलफिल ईच अदर. अच्छा सर, मैं आपसे एक सवाल पूछता हूँ. हाँ. कि अगर लेट से कि कोई रिश्ता है जो 15 साल 20 साल चला है एंड उसके बाद वो नहीं चलता, अलग हो जाते हैं, कंपैरेटिवली आपको एक साइड चूज करनी पड़ेगी, दोनों साइड नहीं ले सकते आप. ठीक. मैंने, मेरा ऑब्जर्वेशन तो है कि एक सिंगल जब आदमी हो जाता है एंड एक सिंगल औरत हो जाती है, उस टाइम पे मे बी शायद बीबी हो चुके हो या फिर ना भी हुए हो, दोनों में से आपके हिसाब से हु इज मोर हैप्पी बाय देमसेल्व्स? यार सच कहूं तो एज अ मैन आई एम नॉट दैट स्ट्रांग. आई फील ऑलवेज दैट इट इज डिफिकल्ट फॉर मी टू लिव विदाउट दैट ग्राउंडिंग एंड सपोर्ट ऑफ अ वुमन और अ गर्लफ्रेंड और वाइफ, यू कैन से. सो दैट वे इट इज डिफिकल्ट. अभी कॉलर इज कॉलिंग, we can get caller on air and hello, good morning, you're listening to Furniture Radio and let's talk with Prem and Ram. Tell us what you want to share. Kya kehna chahte aap? Hi, I just wanted to give one answer about, you know, the question, who has more need, you know, between men and women for getting married. I think one thing that's really important to point out is societally there is a lot more pressure and stigma on women to be married. If they're unmarried, they get a lot of harsh treatment, a lot of judgment. Even today? आज भी ऐसा है? यार मैं तो out of date हो गया, मुझे, मैं बहुत आगे निकल गया शायद. मैं भी too forward or too backward. मुझे तो, अब मुझे नहीं लगता था, अभी भी है, अभी भी ऐसा है. अभी भी कोई भी आंटी घर पे आती है, अगर 25 अमेरिका में घर पे बैठी है, अमेरिका में वो पूछते कि इसकी शादी क्यों नहीं कराते, उनका ना कुछ लेना ना देना. नहीं सच में? हाँ हाँ पूछते हैं. नहीं मैं नहीं मानता यार. Yeah, see, I, there's 3 sisters. We are not married yet, but that's constantly the only thing that people ask about, you know. So it's like, okay. If you're a man, they may not ask that about you. Huh. And they may not attribute your success or, you know, your whatever you're doing in your life to that. But as a woman, you have to, it's always something that's considered. So. That is. एंड ये वुमेन के साथ ज्यादती है, ये कम्प्लीटली अग्री करता हूँ मैं इनके साथ, क्योंकि ये वो सोसाइटी प्रेशर इतना वुमेन पे बना देती है कि उनके लिए दे आर अंडर सो मच प्रेशर इन चीजों की वजह से. आई थिंक ये होना नहीं चाहिए. अभी हमारा 30 सेकंड है, मुझे ऑफ एयर जाना होगा, बट ये कल हम बात करेंगे. और आपको कोई परेशान करता है उनको रेडियो पे ले आइए, हम उनको सीधा कर लेंगे. ये क्या, क्यों परेशान कर रहे हो, ये गलत बात है. और या मेरे नंबर में मैसेज, उनका नंबर भेज दीजिए, मैं उनको अनोनिमस मैसेज भेजने लगूंगा. भाई ये गलत है, परेशान मत करो लोगों को. ये